तो कई बारी क्या होता है हमारे नलके में पानी आना कम हो जाता है। इसका कारण क्या होता है, जो हमारे टंकी में थोड़ी बहुत गंदगी या तो काई जमी होती है वो थोड़ी बहुत आके जाली में फंस जाती है। जैसे कि देख सकते हो इस जाली में थोड़ी बहुत कंकड़ीठ और यहाँ पे थोड़ा सा काई जमी हुई है। दोस्तों प्रॉपर तरीके से इसे हम खोल देंगे, फिर देख सकते हो पानी का प्रेशर कितना तेज हो जाएगा। दोस्तों जैसे ही पानी का प्रेशर तेज हो जाएगा, सबसे पहले हमें जाली को प्रॉपर तरीके से ठोक के सफाई कर लेनी है और सफाई करने के बाद फिर से लगा के चालू करके चेक करना है प्रॉपर तरीके से पानी अभी भी नहीं आ रहा। दोस्तों इसको फिर से हम खोलेंगे और इसकी जाली निकाल देंगे। दोस्तों जो जाली जिसमें ज़्यादा कचरा फंसा होता है अंदर साइड में, फिर प्रॉपर तरीके से इसे हम टाइट कर देंगे। जैसे कि टाइट करने के बाद देख सकते हो पानी कितना प्रॉपर तरीके से पानी प्रेशर से आने लगा। दोस्तों सबसे